वेलकम टू माय चैनल सहारा फैब्रिकेशन। पप्पू ग्रिल में आपका स्वागत है। ये है केबल ट्रे ब्रैकेट। इस प्रकार ब्रैकेट ये है केबल ट्रे फिट करने के लिए आपको ब्रैकेट की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपको ऐसा केबल ट्रे कहीं लगाना है, केबल लेके जाना है, तो आपको ऐसा MS एंगल का ब्रैकेट बनाना पड़ेगा। ये ब्रैकेट जो हमने बनाया है 50 mm बाई 50 mm 5 mm थिक का ब्रैकेट है। इसमें हमने प्लेट लगाया है 6 इंच बाई 6 इंच। इसमें एंकर फास्टनर भी फिटिंग किया है और सीमेंट खिला भी, ताकि स्टैंड बना रहे। लोड पड़ने से ये झुके नहीं, गिरे नहीं। इस पे ही केबल जाएगा। हेवी से हेवी केबल ले जाने के लिए इस प्रकार का केबल ट्रे लगता है। केबल ट्रे को बिठाने के लिए आपको ब्रैकेट की ज़रूरत पड़ती है। इस प्रकार लाइन लेवल में ब्रैकेट फिट कर सकते हैं। और भी ऐसा वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि हर आने वाला वीडियो आप तक आ सके। और कोई काम सीखना है, समझना है, तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक।